हाँ तो गाइस, एक और ब्रांड न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं आपको राउंड टू हेल के जैसी साउंड इफेक्ट दूंगा, कुछ इस तरह की। हाँ तो गाइस, अगर आपको भी ये साउंड इफेक्ट डाउनलोड करनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है और यह नो कॉपीराइट फ्री है। आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।